दोस्तों, बहुत सारे लड़कों के मन में ये डाउट है टाइपिंग को लेकर के। ठीक है, तो ये बिहार सिविल कोर्ट का एग्ज़ाम हुआ था, कोर्ट रीडर। उसी एग्ज़ाम के संबंधित जो टाइपिंग होना है, टाइपिंग कैसे होगा, उसमें जो क्वालिफाई टाइपिंग है वो कैसे होगा, या जो 50-50 मार्क्स का जो नंबर देना है वो कैसे, कितना नंबर उसमें कैसे कैसे आ सकता है, इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। आपका फॉन्ट क्या होगा, टाइपिंग से रिलेटेड जो है डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चंस है लड़कों के मन में कि जो 50-50 नंबर का टाइपिंग है, इसमें हिंदी 50 नंबर का टाइपिंग है, इंग्लिश 50 नंबर का टाइपिंग है। तो पहला चीज़ कि अगर आप जो टाइपिंग का एक स्पीड दिया हुआ है, मिनिमम स्पीड दिया हुआ है 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में, और एक्यूरेसी है 90%। उसी प्रकार जो इंग्लिश में है 40 वर्ड पर मिनट है और एक्यूरेसी है 90%। अगर आप इतना टाइपिंग मारते हैं 90% एक्यूरेसी के साथ, हिंदी में 30 और इंग्लिश में 40, तो आप जस्ट क्वालिफाई कीजिएगा। बात को समझ रहे हैं ना? तो दोनों 50-50 नंबर के हैं। जब आप जस्ट क्वालिफाई कीजिएगा तो 17.5 नंबर आपको मिलेगा। 35% नंबर लाना होता है क्वालिफाई करने के लिए टाइपिंग में। ठीक है, तो 17.5 नंबर में क्वालिफाई तो कर जाइएगा, लेकिन मेरिट बनेगा कि नहीं बनेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो उसके लिए आपको टाइपिंग में भी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाना होता है। मान लेते हैं किसी लड़के का इंग्लिश में 40 ना होकर के 45 स्पीड है और एक्यूरेसी 95% मारता है, तो उसको जो है हो सकता है कि 35 नंबर दे दे 50 में से। अब किसी का 50 स्पीड है, वो मैक्सिमम जो स्पीड होता है ना, जो लड़का वहाँ पे मारेगा उसके हिसाब से जो है आपका नंबर वहाँ पे सेटल्ड होता है। मतलब जैसे मान लेते हैं जो लड़का एक जो उसका क्राइटेरिया होगा मैक्सिमम टाइपिंग का स्पीड का, और उसके बाद उसमें ज़्यादा मतलब मैक्सिमम एक्यूरेसी कितना 100% एक मैक्सिमम एक्यूरेसी होता है। तो सब एक्यूरेसी जो है इतना मेंटेन नहीं कर सकता है। 98% 97% यही जो है, जितना ज़्यादा टाइपिंग का स्पीड होता है एक्यूरेसी थोड़ा उतना ही जो है क्या होता है, डिक्रीज होते जाता है। लेकिन फिर भी जो है कुछ लड़के ऐसे भी होते हैं जो हिंदी में जो है 40 का स्पीड मार लेते हैं और एक्यूरेसी जो है 95-96% रखते हैं। तो उस हिसाब से जो है वो अपना नंबर सेट करेगा कि आपको कितना नंबर देना है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि इसमें जो टाइपिंग का जो क्वालिफाई नेचर है या आपको जो है मार्क्स मिलता है वो कैसे मिलता है, यही दोनों में है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। क्योंकि वो उसका अपना है वो कितना नंबर देता है, लेकिन मिनिमम जो है जो आपको दिया हुआ है नोटिफिकेशन में कि आप 30 का स्पीड करते हैं हिंदी में और उसका जो एक्यूरेसी है 90% रहता है, तो आपको मिनिमम 17.5 नंबर मिलता है। और जितना ज़्यादा ऊपर आप टाइपिंग का स्पीड करते हैं, एक्यूरेसी भी अच्छा रखते हैं, तो उतना ज़्यादा मार्क्स बढ़ते जाएगा। एक लास्ट लिमिट 50 नंबर तक है। तो दोनों में वही है। अब आगे आइए बात करते हैं टाइपिंग का जो फॉन्ट है, जो हिंदी में जो टाइपिंग का फॉन्ट है उसकी। इंग्लिश का कोई फॉन्ट वॉन्ट नहीं होता है, हिंदी की बात करते हैं। तो हिंदी में टाइपिंग में देखिए, सबसे पहले बता दें कि पिछला जो इसका एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उसमें कुर्ती देव पे जो है लिया गया था, कुर्ती देव फॉन्ट। लेकिन इस बार और उसके बाद में जो बिहार एसएससी ये सब लिया था, रेमिंगटन गेल, मंगल फॉन्ट का रेमिंगटन गेल होता है उस पर लिया था। ठीक है, बिहार एसएससी का जितना सारा एग्ज़ाम हुआ है, और भी जो एग्ज़ाम हुआ है, अभी विधान परिषद का एग्ज़ाम हुआ है वो भी कुर्ती देव पे लिया है, और ये आपको कुर्ती देव पे लिया है। ठीक है, उसके बाद में अब जो है किस पे एग्ज़ाम होगा, तो दोस्तों आप लोग जो है कुर्ती देव पे ही टाइपिंग कीजिए। आपको एग्ज़ाम से जब जैसे रिजल्ट आएगा इसका मेंस का, तो उस टाइम में ये चीज़ क्लियर हो जाएगा कि रेमिंगटन गेल पे लेना है या कुर्ती देव पे लेना है। लेकिन ज़्यादा ये दिमाग में रखिएगा कि कुर्ती देव पे ही होने का चांसेस रहेगा, क्योंकि पिछला बार जो है 2016 में जो एग्ज़ाम हुआ था वो कुर्ती देव पे हुआ था, और इस बार भी उम्मीद कीजिएगा कि कुर्ती देव पर ही है, कुर्ती देव पर ही है। और दूसरा चीज़ है क्वेश्चन लोग कि टाइपिंग में बैक स्पेस होगा कि नहीं। तो टाइपिंग में आपको बैक स्पेस मिलता है, आपको बैक स्पेस भी मिलेगा। जो आप टाइपिंग करते हैं हाईलाइट भी होता है और स्क्रॉलिंग भी होता है। देखिए, स्क्रॉलिंग कहीं कहीं कभी कभी जो है खुद से भी करना होता है, और कभी कभी जो है स्क्रॉलिंग खुद होता है। तो ज़्यादा अब जैसे सोनी टाइपिंग है, सोनुआ टाइपिंग है, ये सब पे भी आप कर सकते हैं।
जो टाइपिंग का जो ऐप है उस पर, ठीक है। और भी अगर कोई क्वेश्चन आपका रह गया हो तो नीचे जो है लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, फिर इसके ऊपर जो है वीडियोज आएगा। और जितने सारे स्टूडेंट्स हैं जो कोड रीडर के, वे चैनल को ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि इसमें जो है आगे आपको बहुत सारा वीडियोज मिलेगा जो कोड रीडर से रिलेटेड होगा। इस पे जो है इंग्लिश का भी एक टीचर को कोशिश कर रहे हैं लाने का, ठीक है, बातचीत चल रहा है। अगर वो मान जाता है तो होता है ना कुछ कुछ चीज़, जैसे जो टीचर्स हैं उसका जो कुछ कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, उस हिसाब से जो है वो आना चाहता है कि हाँ भाई हम इतना पैसा लेंगे एक क्लास का। बोले ठीक है, देखते हैं, ट्राई करते हैं, अगर होता है ऐसा तो ज़रूर मतलब बढ़िया टीचर लाएंगे। ये नहीं कि जैसा तैसा नहीं, एक अच्छा टीचर जो इंग्लिश का होगा, जो स्पेशली इससे और ये सब जो है अच्छा से करा सकता है, खासकर जो कम्पिटिटिव क्लास का जो क्लास लेता है, ठीक है। कोशिश करेंगे आपको जितना सारा तैयारी हो बढ़िया से हो, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।